Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum 7th class. I hope you will be fine. We were discussing about chapter number 2, which is transport in humans and plants. So today we are going to discuss about translocation. So what is translocation? It is the movement of prepared food from leaves to those parts of plant body where it is needed. So as you know that plants are autotrophs, means they can make their own food in their leaves, and the prepared food is carried by phloem to all parts of a plant. यानी translocation क्या है कि prepared food का leaf से दूसरे हिस्सों तक जाना और growth provide करना क्या कहलाता है? Translocation कहलाता है. Now there is question, how is solid food transported from one part of the plant to the other? यानी जो फूड फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस के थ्रू पौधों के लीव्स में प्रिपेयर होती है, इसको फर्दर प्लांट के दूसरे पार्ट्स तक भी ट्रांसपोर्ट होना होता है. जैसा कि आपको पता है कि एक प्लांट में रूट, स्टेम्स एंड ब्रांचेस होती हैं, जिनकी ग्रोथ के लिए भी इस फूड की जरूरत होती है. सो दैट इज वाई सॉलिड फूड हैज टू बी ट्रांसपोर्टेड फ्रॉम वन पार्ट ऑफ द प्लांट टू अनदर. अब इस ट्रांसपोर्टेशन के लिए भी आपने पढ़ा था कि इसमें प्लांट में वेसल्स प्रेजेंट होती हैं, विच आर जाइलम एंड फ्लोएम वेसल्स विच ट्रांसपोर्ट फूड. We can explain the movement of solid food through the phloem by the pressure flow hypothesis. Now, what is pressure flow hypothesis? इस hypothesis के according, water जो है वो xylem vessel में enter होता है और xylem vessel से phloem vessel में enter हो जाता है और फिर phloem vessel में मौजूद food के साथ mix होकर एक solution सा बना देता है और pressure create हो जाता है. So this solution flows under pressure through the phloem, and the pressure is created by the difference in amounts of water in phloem and nearby xylem. So now we will discuss about structures of plant parts and transportation. The three main parts of a plant are root, stem and leaves, and basic part include flowers, fruits and seeds. Nature has made the plant parts in such a way that their structures permit the movement of materials. Now, we will first discuss about structure of roots. जैसे ही एक seed grow करता है, तो उसकी roots जो हैं, वो मिट्टी से पानी और minerals को search करना start कर देती हैं. Roots have branches that play important role in absorption of water. The root hair on the roots absorb water and minerals from the soil. अब roots में xylem and phloem tissues भी होते हैं. तो जो xylem tissues हैं वो soil से leaves तक water और minerals को move करते हैं और जो phloem tissues हैं वो food को transport करते हैं. Secondly, we will discuss about the structure of stem. So there are actually two types of stems, non-woody and soft green stem, woody and very strong stem. तो स्टेम की अगर इंटरनल स्ट्रक्चर की बात करें तो उसमें भी जाइलम एंड फ्लोएम टिश्यूज प्रेजेंट होते हैं. फ्लोएम टिश्यूज इन द स्टेम ट्रांसपोर्ट फूड मेड इन लीव्स एंड जाइलम टिश्यूज कैरी वाटर फ्रॉम रूट्स टू द लीव्स. मैनी प्लांट्स सच एज मस्टर्ड हैव अ वैक्सी लेयर क्यूटिकल अराउंड द स्टेम टू रिड्यूस वाटर लॉस. यानी जो मस्टर्ड प्लांट है, जिसे सरसों भी बोलते हैं, इसकी स्टेम के अराउंड एक आउटर कवरिंग या फिर एक आउटर लेयर होती है, जिसे क्यूटिकल कहा जाता है. अब क्यूटिकल का मेजर फंक्शन क्या है कि वाटर लॉस को रिड्यूस करती है, यानी कि पानी जो है वो कम से कम एवेपोरेट होता है. नाउ देयर इज क्वेश्चन, थ्रू विच टाइनी पाइप्स डज वाटर मूव विद इन द स्टेम. यानी स्टेम में वाटर की मूवमेंट कैसे होती है? तो इसका बहुत सिंपल सा आंसर है कि जैसे हमने पहले पढ़ा कि प्लांट्स में भी वेसल्स होती हैं और जो जाइलम वेसल्स हैं वो वाटर को ट्रांसपोर्ट करती हैं. मींस जाइलम वेसल्स एक्ट एज टाइनी पाइप्स थ्रू विच वाटर मूव विद इन द स्टेम. थर्डली एंड लास्टली वी विल डिस्कस अबाउट द स्ट्रक्चर ऑफ लीफ. सो द स्ट्रक्चर ऑफ लीफ मे कंसिस्ट ऑफ लीफ ब्लेड, मिड रिब, वेन्स, पेटियोल एंड स्टोमेटा. Many stomata are present in the lower surface of each leaf. There can be as many
as 200 stomata or more in an area equal to the size of the head of a pin. Leaves are the food factories of plants. यानी पत्ते प्लांट का वो हिस्सा बनाते हैं जहां पर फूड प्रिपेयर होती है. अब इनमें भी जाइलम एंड फ्लोएम टिश्यूज प्रेजेंट होते हैं जिनसे मटेरियल्स की ट्रांसपोर्टेशन होती है. लीफ की जो नीचे वाली लेयर होती है वहां पर स्टोमेटा प्रेजेंट होते हैं. स्टोमेटा का जो वर्ड है वो स्टोमा से डिराइव हुआ है जिसका मतलब है पोर या फिर सुराख. सो दीज आर द टाइनी ओपनिंग्स. एक्सचेंज ऑफ गैसेस एंड ट्रांसपिरेशन टेक्स प्लेस थ्रू स्टोमेटा. सो यहाँ पर कुछ हाईलाइट पॉइंट्स दिए गए हैं जिसमें सबसे पहले आप ट्रांसलोकेशन की डेफिनेशन कर सकते हो. ठीक है, आपसे ट्रांसलोकेशन की डेफिनेशन पूछी जा सकती है. फिर उसके बाद आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, उसके आंसर में आप ये पैराग्राफ लिख सकते हैं. नेक्स्ट, स्ट्रक्चर ऑफ प्लांट पार्ट्स एंड ट्रांसपोर्टेशन में आप एक लॉन्ग क्वेश्चन भी आ रहा है, लॉन्ग क्वेश्चन नंबर 3. योर लॉन्ग क्वेश्चन नंबर 3 इज डिस्क्राइब दैट स्ट्रक्चर ऑफ प्लांट्स रोड परमिट्स द मूवमेंट ऑफ मटेरियल्स. सो इसमें आप यहाँ से आंसर स्टार्ट करोगे स्ट्रक्चर ऑफ रूट से. ठीक है, यहाँ से लेकर आपको जो नेक्स्ट पेज है वहां तक जो स्ट्रक्चर ऑफ स्टेम है उससे ऊपर ऊपर तक जो है आप इस लॉन्ग क्वेश्चन के आंसर में लिखोगे और साथ में डायग्राम जो है वो भी इंक्लूडेड है. सो स्ट्रक्चर ऑफ रूट जो है वो आपका लॉन्ग क्वेश्चन नंबर 3 के आंसर में आ जाएगा. फिर उसके बाद स्ट्रक्चर ऑफ स्टेम एंड स्ट्रक्चर ऑफ लीफ जो है वो आप एज अ हाईलाइट पॉइंट जो है इसको लर्न कर सकते हो. और नेक्स्ट जो है एक जनरल इन्फॉर्मेशन है. सो ये कुछ हाईलाइट पॉइंट्स हैं, इनको आपने बहुत अच्छी तरह से लर्न कर लेना है और जो आपका लॉन्ग क्वेश्चन नंबर 3 जो है उसको भी अच्छी तरह से प्रिपेयर कर लेना है. थैंक यू सो मच. अल्लाह हाफिज़.